ठंड में सर्दी जुकाम से परेशान हैं? तो इन घरेलू नुस्खों को आजमाएं और राहत पाएं। सर्दियों में गिरते तापमान के साथ इम्यूनिटी भी कमजोर होने लगती है, जिससे खांसी, जुकाम और कंजेशन जैसी समस्याएं आम हो जाती हैं। लेकिन घबराने की जरूरत नहीं है। इन आसान और प्रभावी उपायों से आप इन समस्याओं से राहत पा सकते हैं। नंबर 1, हल्दी वाला दूध। हमारी नानी दादी का सबसे भरोसेमंद उपाय। हल्दी में मौजूद करक्यूमिन एंटी इंफ्लेमेटरी और एंटीमाइक्रोबल गुणों से भरपूर होता है। रोजाना गर्म दूध में 1 चुटकी हल्दी डालकर पीने से सर्दी और कंजेशन से आराम मिलता है। नंबर 2, अदरक की चाय। अदरक में नेचुरल एंटी इंफ्लेमेटरी गुण होते हैं, जो सर्दी को ठीक करने में मदद करते हैं। अदरक के कुछ टुकड़े पानी में उबालें, इसे छानकर चाय में मिलाएं और इसे गर्म पिएं। यह तो जुकाम का जादुई इलाज है। नंबर 3, तुलसी के पत्ते। तुलसी न केवल धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण है, बल्कि म्यूकस को निकालने और कंजेशन से राहत दिलाने में भी सहायक है। कुछ तुलसी के पत्तों को पानी में उबालकर पिएं और गले में तुरंत आराम पाएं। नंबर 4, मुलेठी। गले की खराश और कंजेशन से परेशान? मुलेठी आपकी मदद करेगी। इसकी चाय बनाकर पिएं और चाहें तो इसमें शहद मिलाएं। यह नुस्खा सचमुच राहत देने वाला है। नंबर 5, शहद और नींबू। शहद के साथ नींबू या अदरक का मिश्रण न सिर्फ स्वादिष्ट है, बल्कि कोल्ड और कंजेशन से राहत भी देता है। इसे गर्म पानी के साथ मिलाकर पिएं और आराम महसूस करें। नंबर 6, भाप लेना। अगर नाक बंद हो गई हो तो भाप लेना सबसे अच्छा उपाय है। गर्म पानी में पिपरमिंट ऑयल की कुछ बूंदें डालें और तौलिए से सिर ढककर भाप लें। यह न सिर्फ कंजेशन कम करता है, बल्कि गले को मॉइस्ट रखता है। इन नुस्खों को अपनाएं और सर्दियों का आनंद बिना किसी परेशानी के उठाएं। अगर आपको यह जानकारी पसंद आई हो तो इसे लाइक और शेयर करना न भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक खुश रहें, फिट रहें। जय हिंद।